एलोवेरा के वो फायदे जिन्हें जानकर आप उसे सोने के भाव भी खरीदेंगे चेहरे के हुसन में नखार लाने के लिए लोग सदियों से एलोवेरा इस्तेमाल करते आ रहे हैं आमतौर पर एलोवेरा को सूरज की तपिश से मत जल्द को दुस्त हालत में लाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ताहम हाल ही में एक तकीक के मुताबिक एलोवेरा चेहरे की खूबसूरती में अजाफे के लिए बेहतरीन चीज़ है यही वजह है कि हुसन की पोल्यूशन को बढ़ाने के लिए बहुत सी मुआत तैयार करने के लिए कंपनियाँ एलोवेरा को एजा इन्ग्रीडियंट इस्तेमाल इज़ा माहरीन सेहत की राय के, के मुताबिक एलोवेरा का चीज के ऊपरी सदा पर इस्तेमाल बेहतर है तब इसका रस पीने सेहत से पर बड़ी हट, बड़ी हद तक मुस्बत असर मिलता है दिन की जानवर से जाने वाली तहकीक के मुताबिक इस पौधे में कुदरती तौर दो दो तो टाइप तो के एक्टोमाइनिक एसिड पाए जाते हैं वटामन फोड एंटी एक्सीडेंट रखे गए हैं जो ना सिर्फ जल्द की खूबसूरती में मेंजाफे के लिए अहम है बल्कि कल भी सेहत के लिए भी बेहतरीन है माहन की जानब से एलोवेरा की चीज़ की खूबसूरती मेंजाफे के लिए पाँच फ़ायदे बताए गए हैं जो मुद्दर सबसे पहले वाला फायदा है एलोवेरा जल मेकअप साफ करने के लिए बेहतरीन मेकअप रिमूवर के तौर तो पर इस्तेमाल किया जा सकता है इसके लिए आपको रुई या डिशू और खास एलोवेरा एलोवेरा का जल दरकार होगा बस रुई या टिशू को एलोवेरा जल में भुगो कर चेहरे को मेकअप साफ करने के लिए इसके बाकायदा इस्तेमाल से जल्द भी हो सकती है 2009 में शाया होने वाली एक तहकीक के मुताबिक नबे रोज तक एलोवेरा का रस पीने से चेहरे की जुड़ियाँ गायब हो जाती हैं पी सी की चीफ साइंटिफिक ऑफिसर जेनिफर लेंडर का कहना है कि एलोवेरा का जूस इस्तेमाल करने से जरूरी में कमी और चेहरे चेहरे की चेरे में में लचक-लचक इजाफा होता है एलोवेरा जी जल का इस्तेमाल को अपनी जगह पर सेट रखने के लिए भी इस्तेमाल किया जाए कुछ हिडन हेल्थ बेनिफिट ऑफ एलोवेरा भी हैं इसमें फर्स्ट वन है हमारे पास कि ये हेल्प करता है इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में इसके बाद हेल्प करता है जख्मों को क्योर करने के लिए थर्ड वन है हमारी आर्टरी में अगर कोई सूजन वगैरह हो उसकी वजह से जो पेन हो रही होती है उसको भी कम करने में मदद सराहम करता है इसके अलावा हेयर की ग्रोथ को प्रमोट करता है जिससे हेयर हमारे ज़्यादा ग्रो करते हैं इसके बाद हमारे पास कैस्ट्रोल का जो इशू बहुत ज़्यादा आजकल फैल रहा है उसको भी ये कम करने में मदद फ्राहम करता है एलोवेरा के कुछ तिबी इस्तेमाल आते हैं इसमें सबसे पहले हमारे पास अगर इसे अलग गुलाब में मिलाया जाए तो ये आँखों की सारी बीमारियों का इलाज भी कर सकती है इसको ताज़ा रस बुखार पत्ते और जिगर की बीमारी में भी मुफीद है कुवार गंदल का कोदा दूध के साथ इस्तेमाल किया जाए तो ये कुर्ते की इन्फेक्शन को भी ख़त्म कर सकता है ये कब्ज़ जैसी बीमारी में भी बहुत बहुत मुफीद है अगर इसका एक छोटा टुकड़ा छीन कर नीचे से अंदर ले लिया जाए तो बवासीर के दौरान खून को भी रोक सकती है वो लोग जिनकी जीत काफ़ी ज़्यादा ऑयली है वो एलो एलोवेरा का मरकब अपने चेहरे पर लगा के आयल को हटा सकते हैं और चेहरे को चमकदार और जानदार भी बना सकते हैं। एक एलोवेरा पेस्ट बनाने का तरीका मैं आपको बताता हूँ जिसमें तीन अज्जा इस्तेमाल किए जाएंगे एलोवेरा का जल अदरक और बेसन सबसे पहले हमने एलोवेरा का जेल लेना है उसमें एक चम्मच हुआ अदरक डालना है एक चम्मच बेसन डालना है इन तीनों को अच्छी तरह हमने मिक्स कर देना है इसके बाद इसकी पेस्ट बनाने के बाद इसको अपने फेस पे 20 मिनट तक लगा लेना है इसके बाद मुँह धोलें इसके अलावा एलोवेरा का जूस और रोज़ इस्तेमाल करें एक गिलास पानी दो चम्मच एलोवेरा का जल इस्तेमाल करें और अच्छी तरह मिक्स कर लें इससे जिसम की गर्मी मर जाती है और स्किन की बीमारियाँ भी खत्म हो जाती हैं आजकल अफजाइशन की मसनूत में एलोवेरा का इस्तेमाल तो हो रहा है एलोवेरा को शैम्पू और क्रीम में भी इस्तेमाल किया जा रहा है खातन अपनी जिल की खूबसूरती और दिलकशी को बढ़ाने के लिए भी एलोवेरा को इस्तेमाल कर रहा है इसका इसका जल जख्मों को ठंडक तकलीफ से नजात दिलाने में भी मददगार है जलन जलन सूजन और सुर्ख कम करने के लिए भी ज़ख्म को बढ़ने के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है एलोवेरा चील के खचाव को बरकरार रखता है चेहरे पर निकलने वाले दाने और एक्जाइमा की रोकथाम के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है इसको एलर्जी या और खारिश को कम करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है तीन बीमारी के मुताबिक एलोवेरा को सनब्लॉक के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है शैम्पू साबुन बॉडी लोशन मॉइस्चराइजर में भी इस्तेमाल हो रहा है तेज़ धूप में बाहर निकलने से कबल एलोवेरा का रस लगाने से झील की झील की हफाजत हो जाती है सूरज की तेज़ शुआ से